भाई बिल्कुल नेक्स्ट लेवल एक्सपीरियंस भाई। क्या भाग रही थी। नहीं भाई है। तो गाइस आपको तो पता ही होगा कि सौरभ जोशी कुछ दिनों के लिए दिल्ली में है। तो आज के ब्लॉग में वो अपने दोस्त से मिले जिसके पास सुपर कार थी और सौरभ ने सुपर कार चलाने का मजा लिया और उन्होंने अपना एक्सपीरियंस भी शेयर किया। आगे कि सौरदा गाड़ी चलाएं, सो घुस रहे मस्त स्टाइल में वो। ये देखो भाई घुस गए। कर स्टार्ट। ओहो कर दी स्टार्ट। सौरदा चलाते हुए भाई स्लो स्लो चला।